सोचो एक दिन आप पार्क में बैठे आराम कर रहे हों और पीछे से आवाज़ आए गुर्र। नहीं भाई, ये आपके मामू खराटे नहीं ले रहे, ये है गॉडजिला। 1954 में जापान वालों ने एक ऐसा बला बनाया जो समंदर से निकलकर पूरे शहर को चबा जाए। लेकिन ये सिर्फ फिल्म का विलन नहीं था, ये एटमी धमाकों का जवाब था फिल्मी अंदाज में। सोचो एक छोटे जजीरे वाले मुल्क ने ऐसा मॉन्स्टर बनाया है जिसकी दार सुनकर तो गॉडजिला भी बोले हद से बढ़ गया। 30 से ज्यादा फिल्में, अनगिनत वीडियो गेम्स और अब मेम्स का बादशाह भी। अगर आपको भी लगता है कि गॉडजिला बिरयानी का शौकीन है तो कर दो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब मार दो।